तो दोस्तों ये रही गन, ये मैगजीन को डाला अंदर। अब इसको लाइक रियल गन मेरे को कॉक करना है, लोड करना है। मैंने लोड कर दिया। आगे स्टील के टारगेट पे मैं चला के जाता हूँ, एक हाथ से चलाता हूँ जिससे आप देख पाए। ये देखिए बहुत अच्छी पावर। एंड दोस्तों जब ये चल जाएगी सारी तो कुछ इस तरह पीछे आके लॉक हो जाएगी। मैं इसकी मैगजीन निकाल सकता हूँ, स्लाइड कैच को दबा सकता हूँ एंड इट्स रेडी टू गो अगेन। तो बहुत ही सही चीज़ है। अगर आपको पसंद आई, अपने बाय करनी है तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग, हैव अ नाइस डे, बाय दोस्तों।